आज बुधवार है और आज मैं लंच में लेके जाने वाली हूँ उड़द की दाल। उड़द की दाल बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको कुकर रखना है और कुकर में आप सबसे पहले तेल डालिए और राई और जीरे से छोंक लगाइए। उसके बाद लहसुन, हरी मिर्ची और प्याज डालिए और 2 से 5 मिनट तक इसको अच्छे से पकाना है। फिर डालिए हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल के मसाले को अच्छे से पका लीजिए 5 से 7 मिनट तक। फिर दाल को अच्छे से धो के और उसमें कढ़ाई या फिर कुकर में डाल दीजिए। फिर मैं क्या करूँगी, 5 से 7 सीटी लगाऊंगी इसमें और ऊपर से हरा धनिया आया तो हरा धनिया डाल दीजिए और फिर उसको अच्छे से पका लूँगी। जब ये अच्छे से पक जाएगा उसको रोटी या फिर चावल, दलिया, किसी के भी साथ आप अच्छे से एंजॉय करिए। मेरे पास दलिया और रोटी रखी थी तो मैं उसी के साथ खा